वो इसको सही तो रखो, सीधा तो रखो। उसको सीधा तो रखो यार। ये क्या है? 2 और 1 ऐसे होता है। चलो आगे सारे रखते जाओ इसी तरह। सारे 3 5 अप्पा जी ये आगे 3 नहीं आता। आगे 9 वो इसी तरह सोचते रहोगे क्या? रखते जाओ बस तुम, जो जैसे भी है यहाँ पर रखे, फिर बाद में जोड़ दो। मैं जो सिर्फ मैं आऊं के ऊपर क्यों चलती ना सारे आगे आगे जा ये इतने ज्यादा रखो भी छोटे से मस्जिद तक नजदीक करो यहाँ पर। हाँ। 6 ऐसे होता है बोला।